आज आपके लिए पापा नाम के लिए बहुत ही प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान से सुनिएगा। यदि आपको यह रिंगटोन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और यदि आपको किसी अन्य नाम का रिंगटोन चाहिए तो वीडियो के नीचे अपना नाम लिखकर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए रिंगटोन को स्टार्ट करते हैं। पापा जी, आप कहाँ घूम रहे हैं? जल्दी से फ़ोन उठाइए, किसी का फ़ोन आ रहा है। पापा जी, प्लीज पिक अप द कॉल। पापा जी, सुन पा रहे हैं तो जल्दी से कॉल अटेंड करें। पापा जी, फ़ोन उठाइए, प्लीज पिक अप द कॉल। पापा जी, प्लीज पिक अप द कॉल।